Good morning, children. In English grammar, today we are going to study lesson 8, doing words. Doing words are also called action words or verbs. You can write it over here, action words. Action words or verbs. V-E-R-B-S, verbs. Now let us understand what are doing words. Look at these pictures. Sing, the boy is singing here, sing. Climb, eat, catch, cook. Watch, paint, roar, jump. So here you can see there are some words. In these words, there is something common. Some action is being done. Yani kuch kaam ho raha hai. The boy is singing. Boy gana ga raha hai. Monkeys are climbing the tree. Monkey ped par chad rahe hai. The girl is eating the food. Dog is catching the ball. Yahan par dog ne ball ko catch kiya. And mother and daughter are cooking food. Boy is watching television. Girl is painting. Paint कर रही है. तो हर picture में कोई ना कोई काम हो रहा है. The lion is roaring. Lion क्या कर रहा है? Roar कर रहा है. And the baby is jumping. Baby क्या कर रहा है? Jump कर रहा है. So जहाँ पर भी जो भी people, animal और things कोई action करते हैं, कोई काम करते हैं या कुछ express करते हैं, उसे हम बोलते हैं doing words. Words that tell us what people, animals or things do are called doing words. वो सारे words जो हमें बताते हैं कि लोग क्या कर रहे हैं, people as in लोग, animals and things, ये सारा कोई ना कोई action कर रहे हैं, उसे हम बोलते हैं doing words. वो जो भी काम कर रहे हैं वो क्या होते हैं, they are called doing words, action words or verbs. Now look at the pictures, fill in the blanks with the correct doing word. One has been done for you. Now here are some words. We have to see the actions and put in the words. The first word is fly. The bird is flying, so it's fly. The girl is doing what? She has a rope and she is skipping. So the word is, correct word is skip. S-K-I-P, skip. The boy is reading a book, that means he is studying. So S-T-U-D-Y, study. The girl is sleeping here. So the right word, the action word is sleep, or the doing word is sleep. The boy is drinking milk. So the correct doing word is drink. Now underline the doing words in the sentences. What has been done for you? Now we have to underline the action words or doing words. Planes fly in the sky. Plane क्या कर रहा है? Plane उड़ रहा है. तो action क्या हुआ? Fly हुआ. So we will underline fly. यहाँ पे doing word हुआ fly. I run in the park. मैं park में भागता हूँ, run करता हूँ. तो run मेरा क्या है? Action है, मेरा काम है. मैंने ये काम किया. So run is, we will underline the doing word run here. Run is the doing word. I walk to school. मैं school चलकर जाता हूँ, मैं वॉक करता हूँ, मैं स्कूल जाता हूँ. सो मेरा एक्शन क्या है यहाँ पर? वॉक. सो अंडरलाइन वॉक. द चिल्ड्रन स्विम इन द पूल. बच्चे पूल में तैर रहे हैं. उनका एक्शन क्या है यहाँ पे? व्हाट इज द वर्क दे आर डूइंग? दे आर डूइंग स्विमिंग. सो स्विम क्या होगा? डूइंग वर्ड. थ्रो द बॉल टू मी. मेरे पास बॉल फेंको. थ्रो क्या हुआ? फेंकना बॉल एक एक्शन हुआ. सो थ्रो को अंडरलाइन करेंगे एज डूइंग वर्ड. द टू सिस्टर्स डांस वेरी वेल. दोनों बहनें बहुत अच्छा डांस करती हैं. उनका एक्शन क्या है? क्या करती हैं वो? वो डांस करती हैं. ओके, नाउ दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. डूइंग वर्ड्स कैन बी रिटन इन टू वेज. अब इन डूइंग वर्ड्स को हम दो तरीके से लिख सकते हैं. व्हाट आर द टू वेज वी कैन राइट? द बॉय प्लेस. लड़का खेल रहा है. द बॉयज प्ले. लड़के खेल रहे हैं. बॉयज़ है, प्लूरल हो गया.
तो प्ले लगेगा, पीछे एस नहीं लगेगा डूइंग वर्ड के। जब हम सिंगुलर एक पर्सन एक प्लेस एक थिंग की बात करेंगे, सॉरी एक पर्सन एक एनिमल की बात या एक थिंग की बात करेंगे तो हम सिर्फ डूइंग वर्ड में एस लगाएंगे। जब हम प्लूरल्स में बात करेंगे मोर देन वन पर्सन और थिंग तो हम क्या करेंगे, डूइंग वर्ड में एस नहीं लगाएंगे। सो द बॉय प्लेस, द बॉयज प्ले, द गर्ल सिंग्स, द गर्ल्स सिंग। लड़की गाना गा रही है, लड़कियां गाना गा रही हैं। ओके, सो व्हेन द एक्शन इज डन बाय वन पर्सन, जब एक्शन कोई एक पर्सन कर रहा है, वी ऐड एस एंड एस टू द डूइंग वर्ड। तो हम उस डूइंग वर्ड में क्या लगा देते हैं, एस। जब हम वन पर्सन से एक्शन, जब हम देख रहे हैं कि कोई वन पर्सन एक्शन कर रहा है, एंड व्हेन द एक्शन इज डन बाय मोर देन वन पर्सन और थिंग, और जब कोई काम कोई एक्शन एक या एक से ज़्यादा लोग कर रहे हैं या एक से ज़्यादा थिंग्स हो रही हैं, देन उसमें क्या होगा, हम उसमें एस नहीं लगाएंगे। वी यूज द डूइंग वर्ड विदाउट, बिना एस के हम वर्ड को लगाएंगे। जैसे द बॉयज प्ले, गर्ल्स सिंग। ठीक है, सर्कल द डूइंग वर्ड इन दीज सेंटेंसेस। अब हमें इसमें डूइंग वर्ड्स को सर्कल करना है। फादर रीड्स अ बुक, फादर यहाँ पे क्या कर रहे हैं, ही इज रीडिंग, सो रीड इज अ डूइंग वर्ड। मदर ड्राइव्स अ कार, मदर क्या कर रही है, मदर कार को ड्राइव कर रही, चला रही है, सो अगेन ड्राइव्स इज अ एक्शन वर्ड और डूइंग वर्ड। लेकिन यहाँ देखो, मदर सिर्फ एक है, सिंगुलर है, तो पीछे क्या लगा, एस लगा, ड्राइव्स। फादर भी यहाँ पे क्या है, सिंगुलर है, एक पर्सन है, तो क्या लगा, रीड्स। ठीक है, अंकल एंड आंट ड्रिंक टी, अब यहाँ पे दो पर्सन है, अंकल भी है और आंट भी है, तो क्या होगा, ड्रिंक, ड्रिंक्स नहीं होगा। दो लोगों के साथ हम क्या लगते हैं, विदाउट एस होता है। ठीक है, सो अंकल एंड आंट ड्रिंक टी, ड्रिंक उनका डूइंग वर्ड हो गया। ग्रैंडफादर लिसन्स टू म्यूजिक, सिर्फ एक अकेले ग्रैंडफादर है, ओनली वन पर्सन इज देयर, सो देन वी विल एड एस टू द एक्शन वर्ड और टू द डूइंग वर्ड। इसीलिए लिसन एक एक्शन है, एक काम है, तो उसके पीछे हमने एस लगाया है, क्योंकि यहाँ पे सिंगुलर पर्सन है, सिंगल पर्सन है। मिनी प्लेज विथ हर ब्रदर, मिनी क्या करती है, अपने ब्रदर के साथ खेलती है। प्लेज, एक अकेली है मिनी जिसकी बात हो रही है, सिंगल पर्सन में हम किसी एक्शन में एस लगा देते हैं, सो प्लेज विथ हर ब्रदर, सो सर्कल प्लेज। चिल्ड्रन जंप ऑन द बेड, बच्चे क्या कर रहे हैं, बेड पर जंप कर रहे हैं। चिल्ड्रन बच्चे, चाइल्ड एक बच्चा, सो चिल्ड्रन यानी एक से ज़्यादा बच्चे, सो बच्चे बेड पर जंप कर रहे हैं, तो चिल्ड्रन जंप, जंप्स नहीं होगा। ठीक है, द वर्कर पेंट्स वॉल, द वर्कर, ठीक है, तो एक वर्कर की बात हो रही है, वो क्या कर रहा है, पेंट कर रहा है वॉल्स को, सो पेंट्स को सर्कल करेंगे। नाउ डिफरेंट एनिमल्स डू डिफरेंट थिंग्स, फिल इन द ब्लैंक्स विद द वर्ड्स गिवन बिलो, सो हियर आर सम वर्ड्स, विद द हेल्प ऑफ दीज वर्ड्स यू हैव टू फिल इन द ब्लैंक्स। द फर्स्ट वन इज अ डॉग बॉक्स, डॉग क्या करता है, बार्क करता है, भौंकता है, सो अ डॉग बार्क्स, दिस इज द वर्ड। मंकीज डैश ऑन ट्रीज, मंकीज पेड़ पर क्या करते हैं, दिस स्विंग, एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर कूदते हैं, सो दैट इज स्विंग, मंकीज स्विंग ऑन ट्रीज। ठीक है, अ कैट पर्स व्हेन हैप्पी, कैट एक खुशी के, जब खुश होती है तो एक आवाज़ करती है, एक एक्साइटमेंट में आवाज़ करती है, उस आवाज़ को, साउंड को क्या बोलते हैं, पर्स। अ फिश स्विम्स इन द रिवर, मछली पानी में तैरती है, सो स्विम्स इज अ एक्शन वर्ड और डूइंग वर्ड। डक्स क्वैक इन द पॉन्ड, डक्स क्या करते हैं, पॉन्ड में क्वैक करते हैं, द साउंड ऑफ डक इज क्वैक, क्वैक उनकी आवाज होती है। ओके, रैबिट हॉप्स, रैबिट्स हॉप फ्रॉम प्लेस टू प्लेस, रैबिट्स क्या करते हैं, एक जगह से दूसरी जगह पर कूदते हैं, हॉप करते हैं। ओके, दैट द एक्शन दे डू इज हॉपिंग, रैबिट्स हॉप करते हैं, सो रैबिट्स हॉप फ्रॉम प्लेस टू प्लेस। नाउ अंडरलाइन द करेक्ट डूइंग वर्ड इन ईच सेंटेंस, वन हैज बीन डन फॉर यू। अब यहाँ पर भी हमें ध्यान रखना है कि सिंगुलर और प्लूरल का ध्यान रखना है, कि वन पर्सन है तो उसके पीछे क्या लगेगा, एक्शन वर्ड में एस लगेगा,
और अगर मोर देन वन पर्सन है तो एक्शन वर्ड में एस नहीं लगेगा, ठीक है। सो अ काउ ईट्स ग्रास, अब यहाँ पर सिर्फ एक काउ है तो वो क्या होगा, ईट्स, अ काउ ईट्स ग्रास, तो एक्शन वर्ड में एस लग जाएगा, डूइंग वर्ड में एस लगेगा क्योंकि ये सिंगल काउ है। जिराफ्स ईट्स लीव्स फ्रॉम ट्रीज, एक से ज़्यादा जिराफ्स हैं क्योंकि यहाँ पे एस लगा है। सो जब व्हेन देयर इज मोर देन वन एनिमल और पर्सन देन व्हाट वी यूज, वी डू नॉट पुट एस इन द एक्शन वर्ड, हम एस नहीं लगाते हैं। सो जिराफ्स ईट लीव्स फ्रॉम ट्रीज, जिराफ्स जो हैं वो पेड़ से क्या खा रहे हैं, पत्तियाँ खा रहे हैं। द मून शाइन्स इन द स्काई, कितने मून हैं, एक मून है, सो एक्शन वर्ड में एस लगेगा, द मून शाइन्स इन द स्काई। द स्टार्स, एस लगा है स्टार्स में, बहुत सारे स्टार्स हैं, द स्टार्स शाइन ब्राइट। द बॉय राइड्स अ बाइसिकल, एक ही बॉय है तो क्या लगेगा, राइड्स, ठीक है, एक्शन वर्ड में राइड्स हो जाएगा, राइड्स अ बाइसिकल, बाइसिकल को चला रहा है, राइड कर रहा है। द किड्स राइड अ ट्रेन एवरी डे, अब यहाँ पर क्या है, एक से ज़्यादा बच्चे हैं तो राइड हो गया, यहाँ पर सिर्फ एक बॉय था तो राइड्स हो गया, यहाँ पर प्लूरल है, एक से ज़्यादा बच्चे हैं वो ट्रेन को रोज चलाते हैं तो राइड हो गया, द किड्स राइड अ ट्रेन एवरी डे। एलेक्स प्रेस इन द मॉर्निंग, एलेक्स क्या करता है, मॉर्निंग में प्रे करता है, एलेक्स एक अकेला बॉय है सो प्रेस, एलेक्स प्रेस इन द मॉर्निंग। जैक एंजल प्रे बिफोर देयर एग्जाम्स, अब जैक एंजल दो पर्सन है तो प्रे, एंड विद दिस वी हैव डन दिस लेसन। आई एम सेंडिंग द असाइनमेंट्स, डू दैट इन योर नोटबुक एंड इन द नेक्स्ट ऑनलाइन क्लास वी विल बी डूइंग दिस वन मोर टाइम। थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ गुड डे।